फेस्टिव सीजन रे घर सफा करने पे कि ए वैक्यूम क्लीनर यूजफुल हम ना नहीं मते बहुत जन कमेंट पचार चलतु देखा तार ऑनेस्ट रिव्यू अगारो इस वेट एंड ड्राई वैक्यूम क्लीनर एटा तार स्विच रबर प्रोटेक्टिंग अच्छे जमी ओदा जिनस को खराब कर नहीं ये मेन बॉडी तले जो व्हील्स अच्छे एटा 360 डिग्री पर्यंत बुली पार से आपको उठे गोटे जगह अलग जगह को नबार नहीं एटा आराम से जापर 5 मीटर लंबा कॉर्ड मिल सहित लाइट वेट भी एंड जो टेलीस्कोपिक मेटल ट्यूब अच्छे आपको एक्सचेंज लॉक सिस्टम एटा अच्छी आपको एमती लॉक करेंगे आपको खोलिबे पारे अच्छा आपको खोलिबा परे एई ऊपरटा को उठेला परे एई भितर आपको गोटे फिल्टर मिलबो एंड तलर कंटेनरटा स्टेनलेस स्टील रो अछि एबे ट्राई करबा हमें ड्राई वैक्यूम क्लीनर मु किछि ड्राई जिंस तळे नै कि वैक्यूम क्लीन करके आपको देखौछि जस्ट वन गो रे एटा केमती कारपेट को पूरा क्लीन कर दोछि एंड कलेक्ट हवा परे मैला भितर रो फिल्टर एंड इनसाइड रो कंटेनर को आपन देखंतु केमती एठी मैला जमे के अछि तापरे मु वेट अब्जॉर्बिंग ब्रश ट्राई करछि तळे टिके पानी नै कि आकु ट्राई करले एंड बहुत सुंदर भाबरे सब पानी को बेटा वैक्यूम कर देला भितर कंटेनर भितर केमती पानी कलेक्ट हे कि अछि आपन देखि पड़थबे एंड एटा स्टेनलेस स्टील रो हेथिबारु एटा रस्ट भी हबनी सेति पेंगी टेंशन नेबेनी मेन बॉडी रे आपन को दीटा कनेक्टर मिलबो जदि आपन वैक्यूम करबा को चाहउचंती ताले पाइप को एठी लगेबे एंड टॉप रे लगेबे फिल्टर आ जदि ब्लो करबा को चाहउचंती ताले टॉप रे लगेबे पाइप एंड फ्रंट रे लगेबे फिल्टर यार कैपेसिटी 21 लीटर 1600 वाट रो 21.5 किलो पास्कल सक्शन प्रेशर रे आसीबो बैगलेस फीचर रे तयारी हिची केवल फिल्टर क्लॉथ को सफा करके आपन रीयूज करि परिबे वायर को ऑर्गेनाइज करके आपन एठी प्लेस करि परिबे एंड ट्यूब को एठी रखी कि बहुत कम जगह रे आकु रखि परिबे ऑनेस्टली कहबे एटा गोटे बहुत यूजफुल प्रोडक्ट एटा मते बहुत हेल्प कला घर सफा सफे करिबारे ओदा सुखिला झरका कारपेट सब सफा करि परिबे आपन एथरे यार लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स रे मिल जिवो किबा टैग प्रोडक्ट रे चेक करनेबे।